ଓଡ଼ିଶା ଶିକ୍ଷା ସଂଯୋଗ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ମୁଁ ଶ୍ରୀ ସନ୍ଦୀପ କୁମାର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ, ଗଣିତ ଶିକ୍ଷକ, ସତ୍ୟନାରାୟଣ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ଦିର, ଶ୍ରୀରାମ, କଟକ ସଦର, କଟକ ଶିକ୍ଷା ଜିଲ୍ଲା। ଆଜିର ଆଲୋଚନାର ବିଷୟ ହେଉଛି ସରଳ ସହଜ ସମୀକରଣର ପ୍ରତିକଳ୍ପନ ପ୍ରଣାଳୀ ସମାଧାନ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସମୀକରଣ ଦୁଇଟି ନେବା, ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ସେଭେନ୍, ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ। ଏ ଯେଉଁ ଦୁଇଟି ସମୀକରଣରୁ ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣକୁ ଏକ ଓ ଦ୍ୱିତୀୟ ସମୀକରଣକୁ ଦୁଇ ନିଆଯାଉ। ପ୍ରତିକଳ୍ପନ ପଦ୍ଧତିରେ ସମାଧାନ କରିବା ସମୟରେ ଏ ଯେଉଁ ଏକ ଆଉ ଦୁଇ ସମୀକରଣ ଦ୍ୱୟ ମଧ୍ୟରୁ ଯେକୌଣସି ଗୋଟିକରୁ ଏକ୍ସକୁ ୱାଇ ଆକାରରେ ବା ୱାଇକୁ ଏକ୍ସ ଆକାରରେ ପ୍ରକାଶ କରାଯାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସମୀକରଣ ଏକ, ତା ଦେହରୁ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟକୁ ୱାଇ ଆକାରରେ ପ୍ରକାଶ କରିବା। ସମୀକରଣ ଏକରେ ଆମେ ପାଇଛେ କ'ଣ ନା ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ସେଭେନ୍। ତାହେଲେ ଏଇଠି ଆମେ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟକୁ ଯଦି ୱାଇ ଆକାରରେ ପ୍ରକାଶ କରିବା ତାହେଲେ ଏକ୍ସକୁ ଆମେ ବାମ ପାର୍ଶ୍ୱରେ ରଖିବା, ୱାଇକୁ ଦକ୍ଷିଣ ପାର୍ଶ୍ୱକୁ ନେବା। ତାହେଲେ ଦକ୍ଷିଣ ପାର୍ଶ୍ୱକୁ ନେଲେ ଆମେ ପାଇଲେ ଏକ୍ସ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାଇ। ଏଟାକୁ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଥ୍ରୀ ଆମେ ଦେବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯେଉଁ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟଟି ପାଇଲେ ଏଠି ତାକୁ ସମୀକରଣ ଦୁଇରେ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା। ଯେଉଁ ସମୀକରଣରୁ ଆମେ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟକୁ ବାହାର କଲେ ତାପରେ ଅନ୍ୟ ଯେଉଁ ସମୀକରଣଟି ହେଲା ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ, ତା ଦେହରେ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟକୁ ପୂରଣ କରିବା। ସମୀକରଣ ଦୁଇରେ ଏକ୍ସର ମାନ ପ୍ରୟୋଗ କଲେ କ'ଣ ପାଇବା, ସମୀକରଣଟି ଅଛି ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ। ତାହେଲେ ଏଠି ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ଆମେ ପୂରଣ କରିବା ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ। ଦିସ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ। ଦିସ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ବା ମାଇନସ୍ ଟୁ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ସେଭେନ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍। ଦିସ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଡିଭାଇଡ ବାଇ ମାଇନସ୍ ଟୁ। ତାହେଲେ ୱାଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପାଇଲେ ଦୁଇ। ୱାଇର ମୂଲ୍ୟକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସମୀକରଣ ଏକରେ ବା ଦୁଇରେ ବା ତିନିରେ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା। ମନେକର ଆମେ ସମୀକରଣ ତିନିରେ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା। ସମୀକରଣ ତିନିରେ ୱାଇର ମାନ ଦୁଇ ପ୍ରୟୋଗ କଲେ ସମୀକରଣ ତିନି ଅଛି ଏକ୍ସ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାଇ। ଦିସ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ଏକ୍ସ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାଇର ମାନ ଆମେ ଦୁଇ ପାଇଛେ। ଦିସ୍ ଇମ୍ପ୍ଲାଇଜ୍ ଏକ୍ସ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍। ଅର୍ଥାତ୍ ନିର୍ଣ୍ଣୟ ସମାଧାନ ସମାଧାନ ପାଇଲେ ଏକ୍ସ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍ ଟୁ। ଏଇ ଯେଉଁ ଆମେ ଏଠି ୱାଇର ମାନ ଦୁଇ ପାଇଲେ ତାକୁ ସମୀକରଣ ଏକ କିମ୍ବା ଦୁଇରେ ପ୍ରୟୋଗ କରିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଏଇ ଏକ୍ସ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍ ପାଇଥାନ୍ତେ। ଏଇ ଯେଉଁ ପଦ୍ଧତିରେ ଆମେ ସମାଧାନ କଲେ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ପ୍ରତିକଳ୍ପନ ପଦ୍ଧତିରେ ସରଳ ସହଜ ସମୀକରଣର ସମାଧାନ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ନେବା। ଟୁ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଫାଇଭ୍, ଥ୍ରୀ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟୁ ୱାଇ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଫୋର୍। ଏଇ ଯେଉଁ ସମୀକରଣଟିକୁ ଆମେ ସମୀକରଣ ଏକ କହିଲେ, ଏଇ ଯେଉଁ ସମୀକରଣକୁ ଆମେ ସମୀକରଣ
दुई कहले वर्तमान समीकरण एक रु वाई मूल्य को एक्स आकार बाहर करवा समीकरण एक अच्छे टू एक्स प्लस थ्री वाई इजिकल टू फाइव तेल वाई को बाम पार्श्व रखा वाई इजिकल टू है फाइव माइनस टू एक्स गोटा हूँ वाई मूल्य एक्स आकार समीकरण तीन बर्तमान जो समीकरण तीन आम पाइले वाई मूल्य को एक्स आकार समीकरण एक रु पाइले तो यही मूल्य को आम अन्य समीकरण अर्थात समीकरण दुई रे प्रयोग करवा समीकरण दुई अच्छी थ्री एक्स माइनस टू वाई इजिकल टू फोर तेल ठीक वाई मूल्य फाइव माइनस टू एक्स आम वाई जगह फाइव माइनस टू एक्स प्रयोग कले आम पाईगले कौन ना थ्री एक्स माइनस टू इन टू फाइव माइनस टू एक्स इजिकल टू फोर कारण टू वाई अर्थ हो दुई गुणन वाई दुई गुणन वाई मूल्य इम्प्लायज थ्री एक्स माइनस टू रे फाइव गुणन कले माइनस टू रे फाइव को माइनस टेन माइनस टू रे माइनस टू एक्स गुणन कले प्लस फोर एक्स इजिकल टू फोर दिस इम्प्लायज बर्तमान देख प्लस थ्री एक्स प्लस फोर एक्स सदृश पद अच्छी तेणु आपको आम सरल कले आम पाइले सेभेन एक्स माइनस टेन को माइनस टेन रहा इजिकल टू फोर यो टैम पाइले यहाँ एक अज्ञात राशि विशिष्ट एक सरल समीकरण हो गला तेणु एक अज्ञात राशि विशिष्ट सरल समीकरण समाधान कर धारा हूँ अज्ञात राशि को वाम पार्श्व रखा जाए ये ध्रुवक पद को आम डाण पट को ना ये सेभेन एक्स को वाम पट रखिले माइनस टेन को आम डाण पट को ना प्लस टेन है सेभेन एक्स इजिकल टू फोर प्लस टेन दिस इम्प्लायज सेभेन एक्स इजिकल टू फोर्टीन फोर प्लस टेन फोर्टीन इम्प्लायज एक्स इजिकल टू बर्तमान सेभेन को पुणी आम दक्षिण पार्श्व को ना सेभेन टाइप गुणान सेपटे गले हरण हो एक्स इजिकल टू फोर्टीन माइनस सेभेन इम्प्लायज एक्स इजिकल टू टू ये आम एक्स मूल्य दुई पाइले पूर्वर ये जो एक्स मूल्य दुई पाइले समीकरण एक दुई किंबा तीन ने तुम प्रयोग कले अन्य अज्ञात राशि अर्थात वाई मूल्य पाइव कि सबुठ सहज हूँ आम ये समीकरण तीन जब मूल्य प्रयोग करवा सहजे आम पाइबा एक्स मूल्य को एक्स समीकरण तीन रे प्रयोग कले आम पाइबा वाई इजिकल टू फाइव माइनस टू एक्स अच्छी समीकरण तीन तेणु एक्स जगह बर्तमान आम दुई प्रयोग करदे आम पाइल वाई इजिकल टू फाइव माइनस टू इंटू टू इम्प्लायज वाई इजिकल टू फाइव माइनस टू इंटू टू इजिकल टू फोर होगा अतए ए वाई मूल्य आम पाइले एक वाई इजिकल टू एक एक्स इजिकल टू टू ये आम समाधान निर्णय समाधान एक्स वाई इजिकल टू टू वन क्रमिक जोड़ी आकार आम लिखिपर आम लिखिपर एक्स इजिकल टू टू वाई इजिकल टू वन ये जो समाधान प्रणाली आम शिखिले क्या प्रतिकल्पन प्रणाली सरल सह समीकरण समाधान ये जो समाधान प्रणाली शिखिले आगे मुझे किसी प्रश्न देवी से घरे तुम अभ्यास करने चेष्टा कर जहाँ सन्देह है जो प्रश्न समाधान कर नपरल ताकि आम स्कूल जो ह्वाट्सअप ग्रुप हो शिक्षा ओडिशा शिक्षा संजोग प्रोग्राम तुम क्वेश्चन टी पचारे आम निश्चित तार समाधान कर प्रतिकल्पना प्रणाली रे आम जो समाधान कले तार सारांश कौन ये प्रणाली समाधान कला बेले आम जो समीकरण दुटा जाए थे से मानकोसी गोटे समीकरण रु एक्स मूल्य को वाई आकार वाई मूल्य को एक्स आकार प्रकाश करूँ यह मूल्य को अपर समीकरण प्रयोग करने द्वारा आम एक अज्ञात राशि विशिष्ट एक सरल समीकरण आम पाऊ यह जो आम समाधान करवा तेल जो दुईट अज्ञात राशि ता भितर गोटे अज्ञात राशि मूल्य आम पाई से अज्ञात राशिटी को आम जेकोसी गोटे समीकरण से आमर जो दुईट समीकरण दिखाई प्रयोग कले द्वितीय अज्ञात राशि मूल्य मध्य निर्णय करापर एवं ये आम जो गोटे अज्ञात राशि मूल्य अन्य अज्ञात राशि आकार निर्णय करूँ से आम समीकरण एक को नहीं पार समीकरण दुई को नहीं पार समीकरण एक रु आम एक्स मूल्य को वाई आकार वाई मूल्य को एक्स आकार बाहर करीकरण दुई को नहींकर
एक्स मूल्य को वाई आकार वाई मूल्य को एक्स आकार प्रकाश कर पार कि तुम पिला मन रखिब जो समीकरण आम मूल्यटे निर्णय करवा से समीकरण में पुनर्वार यहाँ प्रयोग करवा ना अन्य समीकरण टी आम जब प्रयोग करवा तेल आम एक अज्ञात राशि विशिष्ट गोटे सरल समीकरण टीए पाई तुम नवम श्रेणी में तार समाधान प्रणाली जाच से प्रणाली अवलम्बन कले आम अज्ञात राशि मूल्य पाईले प्रयोग कर समीकरण में तृतीय अज्ञात राशि मूल्य प्रयोग करदे बर्तमान तुम तो स्कूल छुट्टी अच्छे तेणु ये विषय आम आज आलोचना कले से विषय किसी प्रश्न तुमको मुझे घरे अभ्यास करने दूसरी अभ्यास करी किसी क्लिष्ट है तुम ह्वाट्सअप ग्रुप पोस्ट कले निश्चित मुझको साहय व्यतीत यह व्यतीत तुम जो पाठ्यपुस्तक अच्छे तादी अनुशीलन जो प्रश्नगुड़िक अच्छे तुम समाधान करने चेष्टा करदी कौन सी प्रश्न तुम्हें क्लिष्ट है तुम समाधान कर नपरल तेल ह्वाट्सअप ग्रुप तुम सेयार कले सेटा को मुं निश्चित समाधान करी तुमको जनईदेवी।